नमस्ते दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया कि जब कोई सीखता है तो लोग तुरंत कहते हैं ब्लेस यू या Bless you. हिंदी में जीते रहो, स्वस्थ रहो। लेकिन ऐसा क्यों? ये परंपरा कहाँ से शुरू हुई? आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यह आदत कैसे शुरू हुई और दुनिया के अलग अलग देशों में छींक पर क्या कहा जाता है। ये परंपरा हजारों साल पुरानी है। प्राचीन काल में रोमन लोग मानते थे कि छींकते वक्त आत्मा शरीर से बाहर निकल सकती है या फिर बुरी आत्माएं अंदर घुस सकती है। इसलिए लोग ब्लेस यू या भगवान का आशीर्वाद मांगते थे ताकि छींकने वाले की रक्षा हो। फिर मध्य युग में 14वीं सदी में जब ब्लैक डेथ यानी ब्लैक प्लेग पैंडेमिक जैसी खतरनाक बीमारी ने लाखों लोगों की जान ली, छींक को बीमारी का बड़ा लक्षण माना जाता था। उस समय पोप ग्रेगरी ने कहा था कि छींकने वाले के लिए गॉड ब्लेस यू बोलो ताकि भगवान उनकी रक्षा करे। कुछ लोग तो ये भी मानते थे कि छींकते वक्त दिल की धड़कन रुक जाती है, इसलिए आशीर्वाद देना जरूरी है। दुनिया भर में छींक के बाद अलग अलग बातें बोली जाती है। जर्मनी में लोग कहते हैं गेसुंदहाइट यानी स्वास्थ्य। स्पेन में कहते हैं सालूद मतलब हेल्थ। फ्रांस में पहली छींक पर कहते हैं ये तेज साउए यानी तेरी इच्छाएं पूरी हो। और अगर दूसरी छींक हो तो कहते हैं ये तेज एमोर यानी तेरे प्यार को सलाम। चीन और जापान यहाँ छींकने पर ब्लेस यू जैसा कुछ नहीं कहा जाता। चीन में तो मान्यता है कि अगर कोई छींकता है तो कोई उसके बारे में बातें कर रहा है। भारत में कुछ लोग जीते रहो या स्वस्थ रहो कहते हैं, लेकिन कई जगह छींक को बस नज़रअंदाज कर देते हैं। अब थोड़ा विज्ञान की बात करते हैं। छींकना एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। जब नाक में कोई धूल, एलर्जी या गंध पहुंचती है तो शरीर तेजी से उसे बाहर निकालता है। यह सच नहीं है कि छींकते समय धड़कन रुक जाती है, बस आपकी सांस एक पल के लिए रुक सकती है। लेकिन क्या आप जानते हैं एक छींकने से कीटाणु 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से हवा में फैल सकते हैं। इसलिए आज हम छींकते वक्त मुंह ढक लेते हैं। लेकिन ब्लेस यू बोलना आज भी एक आदत है। ये एक छोटा सा तरीका है दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाने का। जैसे हम थैंक यू या सॉरी कहते हैं, ये छोटी छोटी बातें हमें इंसान बनाती है। फ्रांस में दूसरी छींक पर प्यार की बात होती है और कुछ संस्कृतियों में छींक को शुभ या अशुभ माना जाता है। जैसे कुछ लोग कहते हैं कि सुबह की छींक शुभ होती है, वैसे ही कुछ लोग कहते हैं कि आप कुछ अच्छा काम करने के लिए घर से बाहर निकल रहे हो और उस वक्त अगर आपको छींक आए तो वो अशुभ मानी जाती है। तो अगली बार जब कोई छींके तो ब्लेस यू या स्वस्थ रहो जरूर कहे। पोप ग्रेगरी, ब्लैक प्लेग, प्राचीन रोम और पुरानी मान्यताओं का यह अनोखा मिश्रण आज भी हमारी जिंदगी का हिस्सा है। आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहो। धन्यवाद। थैंक यू।